दोस्तों ये है आइए देखते हैं 500 की पुरानी अलार्म क्लॉक, लेकिन ये है 5,000 रुपए की स्मार्ट अलार्म क्या है क्लॉक। देखते तो हैं। चलो मैं बताता हूँ इन दोनों में क्या फर्क है। बहुत ये ही सस्ती वाली तो जबरदस्त। ट्रिंग ट्रिंग बजती है, बोले चाटा खाते ही कोमा में चली जाती है। पर ये तो गिर महंगी गए वाली भाई, को तो इतना पूरा हल्का है। सेटअप करना पड़ता और है। दूसरा तो देखते इसका हैं क्या है वाइब्रेटर इसमें। तकिए के नीचे रखते हैं और आधी रात में जैसे ही इसका अलार्म बजा मैं तो डर अरे गया। भाई ये तो डरा ही देगा भाई ये तो इस बहुत अलार्म तेज क्लॉक में। वाइब्रेट हो रही है और इसमें स्पीकर की काफी तरह ज्यादा वॉल्यूम बटन फीचर्स और बहुत इसमें सारे है। एक्स्ट्रा कंट्रोल की हैं। लेकिन गाइस मुझे तो कंफर्म है ये दोनों अलार्म तो क्लॉक कैसे लगा Bluetooth वीडियो से तो जरूर नहीं जा बताइएगा। सकते। हाँ ब्रो, क्योंकि मैं तो नींद का देवता हूँ। तो सब्सक्राइब करें।